शेर का शावक। एक घने जंगल के भीतर एक शक्तिशाली शेरनी ने एक मजबूत और सुंदर शावक को जन्म दिया। शावक अपनी माँ के साथ निडर होकर घूमता था, जंगल के रास्ते सीखता था, लेकिन भाग्य ने ऐसा उसके लिए कुछ और भी इंतजार कर रहा था। एक दिन जब शेरनी शिकार पर गई हुई थी, जंगल में अचानक तूफान आ गया। तेज हवा और भारी बारिश ने शावक को उसकी माँ से अलग कर दिया। खोया हुआ और डरा हुआ वह तब तक इधर उधर भटकता रहा जब तक कि वह एक घाटी में नहीं पहुंच गया जहां एक दयालु चरवाहा अपनी भेड़ों के झुंड के साथ रहता था। चरवाहे ने छोटे शावक को डर के मारे कांपते हुए पाया। असहाय प्राणी के लिए दया महसूस करते हुए उसने उसे अपने घर ले गया और अपनी भेड़ों के बीच में उसे पाला। समय बीता गया और शावक बड़ा होता गया, यह मानते हुए कि वह एक और भेड़ ही है। उसने घास खाई, थोड़े से खतरे पर डर के मारे भाग गया और भेड़ों की तरह ही मिमिक किया। झुंड का सबसे अच्छा, एक शेर या एक भेड़। एक दिन एक शक्तिशाली शेर घाटी के पास आया। जैसे ही वह झुंड के पास पहुंचा, उसने कुछ अजीब देखा। भेड़ों के बीच खड़ा एक युवा शेर, महान शेर गर्जना लाल, जिससे पूरी घाटी कांप उठी। भेड़ें डर के मारे इधर उधर भाग गईं और उसके आश्चर्य के लिए युवा शेर भी उनके साथ भागकर छिप गया। बड़ा शेर उसके पीछे दौड़ा और उसका रास्ता रोक लिया। क्यों है? क्या तुम भेड़ों के साथ दौड़ रहे हो? तुम एक शेर हो, जंगल का राजा, उसने कहा। युवा शेर कांप गया और उत्तर दिया, नहीं, मैं केवल एक भेड़ हूँ, कृपया मुझे चोट मत पहुँचाओ। शक्तिशाली शेर हंसा और कहा, सी, मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें सच्चाई दिखाऊंगा, अपने वास्तविक स्व को खोजना। बड़े शेर ने युवा शेर को एक ईल के पास ले गया। पानी में देखो, उसने आज्ञा दी। जैसे ही युवा शेर झील में देखता है, वह हैरान हो जाता है। उसे एक कमजोर, डरपोक भेड़ नहीं दिखी। इसके बजाय उसने एक मजबूत और राजसी शेर को खुद पर घूरते हुए देखा। महान शेर मुस्कुराया और कहा, देखो, तुम भेड़ नहीं हो, तुम मेरे जैसे हो, अपने असली स्वरूप को अपनाओ। प्रकृति। उस क्षण युवा शेर के अंदर कुछ जाग गया। उसने अपना सिर उठाया, अपने फेफड़ों को भर दिया और अपनी पहली शक्तिशाली दहाड़ लगाई। पूरी घाटी उस आवाज से गूंज उठी और भेड़ें विस्मय में देखते रहे। उस दिन युवा शेर घाटी को पीछे छोड़कर जंगल लौट आया, एक डरे हुए भेड़ के रूप में नहीं, बल्कि उस निडर राजा के रूप में जिसके होने का वह भाग्य था।